राम जी, राधे राधे जी। कैसे हो आप सभी फ्रेंड्स? तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ देखिए गर्ल्स ब्यूटीफुल वीमेंस के लिए मफरल स्टॉल बना लीजिए। सिंपल निटिंग मशीन का ये ब्यूटीफुल पैटर्न है। अभी जस्ट मैंने जो है यहाँ पर आपको समझाने के लिए मिनी सा बनाया है और बहुत ही इजी से स्टेप में ये पैटर्न जो है हमारा रेडी होता है। और मिनिमम धागा जो हमारा इसमें जो है 100 ग्राम लगता है। आई होप आज का पैटर्न आपको ज़्यादा से ज़्यादा पसंद आएगा। यदि आप इस तरह के ब्यूटीफुल पैटर्न को सीखना चाहते हैं तो आपने मेरी टेलीग्राम ऑनलाइन क्लासेस को ज्वाइन करना है। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब टू माय वीडियोस। थैंक यू।